हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ IFB वॉशिंग मशीन के थोड़े प्रॉब्लम जो मुझे आए हैं मेरे मशीन में, आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू। आई हैव ओपनड इट आउट। दिस इज IFB Senorita DX 5.5 kg वॉशिंग मशीन। आई kept दिस ऑल पार्ट हियर। आप देख सकते हो कि मैंने पूरा मशीन खोल के रखा है। यू कैन सी दिस मोटर, बैक साइड टॉर, वेट है वहाँ पे, एक और यहाँ पे है, एक और यहाँ पे। मेरे मशीन में एक्चुअली प्रॉब्लम ये आती थी, इट वाज नॉकिंग हार्डली, बहुत ही काफ़ी नॉइज़ आ रही थी मशीन में से। और ये जो ड्रम है उसको जब हम रोटेट करते थे तब भी स्ट्राइकिंग की नॉइज़ आती थी। मैंने सोचा कि बेरिंग्स गई हुई होगी, लेकिन जब खोल के पूरा देखा तो आई फाउंड दिस अ मेंबर कॉल्ड स्पाइडर विच इज़ होल्डिंग द ड्रम। इट हैज़ रस्टेड आउट एंड ब्रोकन। आप देख सकते हैं कि पूरा रस्ट हो चुका है और इसके स्पाइडर के जो हिस्से से वो टूट गए थे। तो मैंने इसे नए स्पाइडर से ड्रम को रिप्लेस किया। यू कैन सी दिस इज अ न्यू वन, इट इज़ बीन अटैच्ड ओवर हियर। अभी एक्चुअली मैं आपके साथ ये बात शेयर करना चाहता हूँ कि जब मैं वो पुराना स्पाइडर खोल रहा था तो ये स्क्रू जो आप देख रहे हो मेरे से निकल नहीं पा रहे थे, बिकॉज आई वॉज नॉट यूजिंग प्रॉपर टूलिंग। तो मैं एक सिंपल सा टपारिया का टूल यूज़ कर रहा था, लेकिन नहीं निकल पा रहे थे। तो मैंने इसका ये स्पाइडर पीसे से हिस्से से काट दिया, काटा, फिर भी वो नहीं निकले। तो मैं गया एक ऑटोमोबाइल के गराज में। ये देखो, ये रहा मेरे पास टूटा हुआ स्क्रू। देखो, मैंने पीछे से काट दिया था पावर टूलिंग से, लेकिन फिर भी नहीं निकल रहा था। तो वो ऑटोमोबाइल वाले बंदे ने आराम से निकाल दिया। फिर दिक्कत ये आई कि ये स्क्रू मार्केट में अवेलेबल नहीं थे। छोटी साइज़ में अवेलेबल होते हैं, लेकिन ये 12 या 13 की साइज़ के होते हैं जो मार्केट में अवेलेबल नहीं थे। तो फिर मैं मार्केट में काफ़ी घूमा, उसके बाद ये वाले नट एंड बोल्ट मिले, लेकिन ये वाले नहीं मिल रहे थे। अल्टीमेटली मुझे एक ऑटो गैरेज के जो पार्ट रखते हैं गैरेज के, वहाँ से स्क्रू मिले। मैंने अभी इसे टाइट कर दिया है, पूरी तरीके से जमा दिया है। तो आप कोई भी चीज़ करते हो, अगर कोई हिस्सा निकल नहीं रहा तो उसे तोड़िए या काटिए मत। आप समझिए कि प्रॉपर टूलिंग यूज़ नहीं हो रहा, दैट्स व्हाई इट इज़ नॉट कमिंग आउट। सही है। दूसरी चीज़ मैं शेयर करना चाहता हूँ कि इसमें जो प्रॉब्लम थी नॉकिंग की और प्ले की, इसको मैं अगर पकड़ के ऐसे खींच रहा था एक्चुअली आउटवर्ड, तो ये पूरा ऐसे प्ले दिखा रहा था। तो प्ले का मतलब ये भी था कि इसकी बेरिंग सेट खत्म हो गई थी। तो मैंने इसकी पूरी बेरिंग्स यहाँ से निकाली। बड़ी वाली बेरिंग आगे आती है, ये ऊपर की ओर एक सीलिंग है और पीछे की ओर ये आती है। इसको निकालने में काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ती है, वरना टूट वूट जाए तो आपका खर्चा और भी बढ़ जाएगा। तो यू जस्ट टेक केयर ऑफ द थिंग्स एंड टूलिंग का भी इस्तेमाल करें। Also, I use this WD-40, a kind of lubricant used for extracting the rusting screws, लेकिन इसने भी मुझे काफ़ी अच्छा साथ नहीं दिया, क्योंकि वहाँ स्केल काफ़ी जमा पड़ा था, तो मैं निकाल नहीं पाया। अभी दूसरी एक चीज़ मैं शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ कि जब भी आप दो हाउसिंग, ये वाला हाउसिंग और वो बड़े वाला हाउसिंग जो है, इन दो को जब जोड़ेंगे वापस से, तो बीच में से वैसे वाले बड़े स्क्रू निकलेंगे और उस स्क्रू के पहले आपको ये सीलिंग लगाना है। सीलिंग लगाते वक्त आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि ये जो ग्रूव है उसको पहले एकदम हल्के से अच्छे से साफ कर देना है। ये पूरे ग्रूव को साफ करने के बाद कोई भी ऐसी बॉन्डिंग जो होती है, अभी मैं ये एस्ट्राल की एडेसिव लेके आया हूँ, ऐसी कोई भी बॉन्डिंग से इसे पूरे ग्रूव को भर दीजिए एक बार। उसके बाद ये जो अपना सीलिंग है उसे लगाएं और बाद में जो अपर हाउसिंग है उसको इसके साथ फिट करना है। तो ये थोड़ी सी सावधानी आपको बरतनी पड़ेगी जब आप कोई भी टूलिंग के बिना काम कर रहे हो। इट इज़ नॉट एक्चुअली ईजी टास्क टू ओपन दिस एंटायर मैकेनिज्म। इफ वंस यू नो द थिंग्स देन यू कैन डू इट। ओके, तो थोड़ी सी जो सावधानी मैंने गलतियाँ की थी वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। So take care of the things and I hope that this will help you out. Thank you.